نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله عز وجل في كلامه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. بعض السامعين الكرام حاضرين الجمعة نوجوانان اسلام دینی بھائیوں بزرگوں عزیز بچوں نوجوان ساتھیوں وافیہ خواتین اسلام ہر قسم کی تعریف و توصیف حمد و ثنا کبریائی و برتری اللہ رب العالمین کی ذات کو زیبا ہے جو اس کائنات کے ذرے ذرے کا خالق و مالک ہے. درود و سلام ہو سچی اقدس و مقدس جس کا نام نامی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. آپ ساقی کوثر ہیں، شافی محشر، امام المتقین ہیں، افضل الانبیاء والمرسلین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام ہو، اور سابقہ تمام کے تمام انبیاء پر درود و سلام ہو. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. سامعین، آج کے خطبے کا عنوان ہے سلام کرنے کی فضیلت. معاشرے میں بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو شریعت کا حصہ ہیں لیکن دھیرے دھیرے ہم اسے فراموش کرتے جا رہے ہیں، دھیرے دھیرے ہم اسے بھلاتے جا رہے ہیں، اور غیروں کے طریقے کو، غیروں کے روش کو ہم اختیار کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. سلام کرنا یہ بہت ہی محبوب عمل ہے، اس سے محبت بڑھا کرتی ہے. انسانیت ایک دوسرے کا خیر خواہ ثابت ہوتا ہے، اور یہ سلام یہ آج کی دین نہیں اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ملنے والا یہ تحفہ نہیں، بلکہ نسل انسانی کی جب سے شروعات ہوئی ہے اس وقت سے لے کر یہ قیامت تک کے لیے جاری و ساری ہے. اللہ رب العالمین نے آدم علیہ السلام کی تخلیق کی، اور تخلیق کرنے کے بعد اللہ رب العالمین نے آپ کو سلام سکھلایا، اور اللہ رب العالمین نے کہا کہ یہ جو افراد بیٹھے ہوئے ہیں یہ فرشتوں کی جماعت ہیں، آپ جائیے اور جانے کے بعد آپ سلام کہیے، پلٹ کر یہ جو جواب دیں یہی آپ کے آل و اولاد کا سلام ہوگا. تو اس وقت فرشتوں نے کیا کہا تھا؟ السلام علیکہ، السلام علیکہ. تو اسے یہ پتا چلا کہ جب سے انسان کی خلقت کی گئی ہے اس وقت سے یہ کلمات ادا کیے جا رہے ہیں، اور آج کے موجودہ وقت میں یہ کلمات ادا کرنے میں ہمیں شرم آر محسوس ہوا کرتی ہے.
हम हेच महसूस करते हैं और दिल में हमारी ये चीजें चल रही होती हैं, मैं तो चौधरी हूं, कोई मैं कैसे किसी फकीर को मैं सलाम करूं, मैं तो आला मनसब पर फायज हूं, मैं अपने मातहत को कैसे सलाम करूं। हालांकि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह अमल था कि आप बच्चों के हुजूम पर से आपका जब गुजर होता तो आप सलाम किया करते थे, औरतों के पास से जब आपका गुजर होता तो आप सलाम किया करते थे। नबी अलैहिस्सलाम जब किसी से मुलाकात करते तो सबसे पहले सलाम करते, अस्सलामु कबल अल कलाम, बात करने से पहले सलाम करना। ये शरीयत मुहम्मदी को ही नहीं बल्कि तमाम के तमाम जितनी भी अंबिया आए, आप पुरानी औरात को जब पलटेंगे तो आपको पता चलेगा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नूह अलैहिस्सलाम पर भी सलाम भेजा, इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर भी सलाम भेजा, वो उसकी एक लंबी फहरिस्त है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने लगभग तमाम के तमाम अंबिया पर सलामती के पैगाम को आम किया है, तो हमें सलाम को आम करना चाहिए। सलाम के बेशुमार फवायद हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन का फरमान सुने, सूरह नूर की आयत नंबर 27 में अल्लाह रब्बुल आलमीन कह रहे हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालों, ला तदखुलू बुयूतन गैर बुयूतिकुम, अपने घर के अलावा किसी और के घर में दाखिल ना हो। अल्लाह रब्बुल आलमीन कह रहे हैं कि ए ईमान वालों, अपने घर के अलावा किसी और के घर में दाखिल ना हो, हत्ता तस्तानिसु, यहां तक कि तुम्हें इजाजत मिल जाए, यहां तक कि तुम्हें इजाजत मिल जाए। और जब इजाजत मिल जाए यानी अंदर से आवाज आ जाए कि आपको अंदर आने की इजाजत है, तब हमें कहना क्या है? अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें सिखला रहा है, वह तो सल्लिमु अला अहलिया, अब सलाम कहो घर वालों को, घर वालों को सलाम कहो। ये कितनी बेहतरीन कलिमात है कि जब बंदा घर में किसी मतलूबा अमल को अंजाम देने के लिए जाना चाहता है तो रब सुभान व तआला अदब सिखला रहा है। जाहिर सी बात है, घरेलू जिंदगी में हमारी बेटी, हमारी बीवी, हमारी बच्चियां किस तरीके से, कोई आराम कर रहा है, कोई किचन में बर्तन धो रहा है, कोई कपड़े धो रहा है, अलग अलग अमल में घरेलू जिंदगी में इंसान लगे हुए होते हैं। अब ऐसे वक्त में कोई धड़ल्ले से एक वक्त बराह रास्त घर में दाखिल हो जाए तो बेटियां अलग भाग रही, बहुएं अलग भाग रही, कोई छुप रहा है, कोई आड़ ढूंढ रहा है। क्यों? क्योंकि अगले से वो मुहाफ़ज़त चाहते। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फौरन उसका बायकॉट कर दिया कि जब तुम घर में किसी के दाखिल हो तो सबसे पहले इजाजत ले लो। अल्लाह रब्बुल आलमीन सूरह नूर की आयत नंबर 27 में कह रहा है, ईमान वालों, ऐ ईमान वालों, ला तदखुलू बुयूतन गैर बुयूतिकुम, किसी के घर में उस वक्त तक दाखिल ना हो जब तक कि तुम्हें इजाजत ना मिल जाए, और जब इजाजत मिल जाए तो सलाम करो घर वालों को, उसके बाद दाखिल हो। कितना बेहतरीन, कितनी बेहतरीन तालीम है। आप उठाएं दीगर मजाहिब की किताबों को, आपको ऐसी बातें नहीं मिलेंगी। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यह हमें यह अजीम तोहफा, अजीम सलीका अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें सिखला रहा है कि कैसे हम महफूज हो जाएं। सूरह निसा के आयत नंबर 82 में देखिए अल्लाह रब्बुल आलमीन क्या कह रहे हैं, वइदा हुज्जितुम बितहय्यतिन फहय्यू बिअहसन मिन्हा औ रुद्दुहा, वइदा हुज्जितुम बितहय्यतिन, जब तुमसे कोई सलाम कहे, जब तुम्हें कोई सलाम कहे तो तुम उससे बेहतर कहो, वइदा हुज्जितुम बितहय्यतिन तो तुम उससे बेहतर कहो या उसी को पलटाओ। यानी अगर किसी ने हमें सलाम कहा, अस्सलामु अलैकुम, तब हमें क्या कहना उससे बेहतर, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। और अगर अगले ने ये कलिमात भी अदा कर दिए तब हमें क्या पलटाना उसे, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। अब फिनिश, अब इसके आगे व मगफिरतुहु, दोज़ख हराम, जन्नत हो आपका मकाम, ऐसे कलिमात अदा करने की गुंजाइश नहीं।
इसलिए कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फेल से, आपके अमल से, आपके तकरीरात से इसका सबूत नहीं मिलता। जब नहीं मिलता तो अब हमें उसे करने में, अगर हमने किया तो कोई सवाब नहीं, कोई सवाब नहीं। तो जितने कलिमात हमें बतलाए गए हैं वो कलिमात हम अदा करेंगे तो हमें सवाब मिलेगा। अब देखिए सूरह ज़ारियात के आयत नंबर 24 में अल्लाह रब्बुल आलमीन का फरमान है कि हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास जब फरिश्ते मेहमान के तौर पर आए, जब फरिश्ते मेहमान के तौर पर आए, इज़ा दखलू अलैही, और वो दाखिल हो गए, फ़क़ालू, तो फरिश्तों ने कहा सलामन, आप पर सलामती हो, आप पर सलामती हो। काला सलामन, तो हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने भी पलट कर फरिश्तों को सलाम किया। तो इससे क्या पता चला, ये अमल तमाम के तमाम अंबिया को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अता किया था, और इस अमल को आज हमारे माशरे में ऐब समझा जाता है, जबाने नहीं खुलती। अगर शादी ब्याह की महफिलों में हमारी माँ और अगर हमारी बहनें बैठी हुई हैं, इतने में अगर कोई खातून, अजनबी खातून आकर सलाम कर देती हैं, तो सारी माँ और बहनें तकतकी बात कर उसे देख रही होती, कहीं वो पहचान तो नहीं रही, कहीं वो कोई रिश्ते में तो नहीं आती, उसे करीब बुलाती, और करीब बुलाने के बाद क्या कहती, मेरी बेटी का तो शादी हो गया, मेरी बेटी के तो रिश्ते लग गए, तूने सलाम क्यों किया, क्या तू मुझे पहचानती, क्या तू मुझे पहचानती। ये ऐसे तफक्कुरात हैं, ऐसे तफक्कुरात हैं। यहाँ पर नबी अलैहिस्सलाम ने हमें क्या बतलाया कि हम जिसे जानते हो या ना जानते हो, हमें सलाम में पहल करना चाहिए, सलाम में पहल करना चाहिए। मुखड़ा देखकर हमें सलाम नहीं करना, या किसी से कोई चीज मतलूब हो तो आजकल सलाम किए जाते। आजकल एक महफिल बैठी हुई हो, महफिल बैठी हुई हो, उसमें एक नौजवान आता है और आने के बाद क्या कहता कि अब्दुल रहमान भाई अस्सलाम वालेकुम, और हाथ मिलाता। आजू बाजू अफराद बैठे हुए हैं, और बाहर जाकर वो नौजवान क्या कहता, देखा मैंने दूसरों की झंड कर दी, दूसरों को मैंने जलील कर दिया, दूसरों को मैंने रुसवा कर दिया, और आपके मियार को मैंने बढ़ा दिया, आपके मियार को मैंने बढ़ा दिया, यानी सिर्फ महफिल में मैंने आपसे ही सलाम किया। शरीयत ने मना किया है, शरीयत ने ऐसे सलाम करने से मना फरमाया है। अगर इज्तमाइयात हो, बहुत सारे अफराद बैठे हुए हों, माँ और बहने भाई बैठे हुए हों, ऐसे वक्त में इज्तमाइयात सलाम का तरीका यह है कि इंसान बगैर नाम लिए अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू कहे और अपनी जगह पकड़ ले। ये सलाम का तरीका है। नबी अलैहिस्सलाम पर अल्लाह रब्बुल आलमीन का जो कुरान नाजिल हुआ, सूरह नूर की आयत नंबर 61 में अल्लाह रब्बुल आलमीन का फरमान है, फ़ैज़ा दखलतुम बुयूतन, जब तुम घर में दाखिल हो, फसल्लिमु अला अन्फुसिकुम, तो तुम सलाम करो। यानी अब अपने घर में भी अगर हम दाखिल हो, चाहे घर में कोई हो या ना हो, घर में कोई हो या ना हो, हमें सलाम कहना है, हमें सलाम कहना है। अल्लाह की दूसरी मखलूक भी रहा करती है, जब हम सलाम कहेंगे तो इससे फरहत और खुशी महसूस हुआ करता है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन सूरह नूर के आयत नंबर 61 में कह रहा है कि जब तुम दाखिल हो घर में तो सलाम किया करो, तहय्यतम मिन इंदिल्लाह, और ये सलाम रब सुभान व तआला की तरफ से है। ये सलाम करना, ये अमल किसी इंसान का इजाद किया हुआ नहीं, बल्कि रब सुभान व तआला की तरफ से ये रब सुभान व तआला ने अता किया है। सही अल-बुखारी किताबुल ईमान मुत्तफ़िक़ अलैह रिवायत है, अब्दुल्लाह इब्ने अम्र बिन आस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रावी हदीस, वो कहते हैं अन्ना रजुलन सआला رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ایک آدمی نبی علیہ السلام کے پاس آیا, اور آنے کے بعد نبی علیہ السلام سے سوال کیا, یل اسلام خیر, کون سا اسلام کا کون سا عمل سب سے بہتر ہے؟ ایک آدمی نبی مکرم کی خدمت میں آیا اور آنے کے بعد کہہ رہا ہے کہ اسلام کا کون سا عمل سب سے بہتر ہے, تو نبی علیہ السلام نے کہا تجھے مستعام, खाना खिलाना, खाना खिलाना ये बहुत ही महबूब अमल है, बहुत ही महबूब अमल है। वलीमा, अकीका,
इसी तरीके से शादी ब्याह के मौके से दावत देना, ये सब अमल इस बात पर उभारता है कि मोहल्ले में कोई भूखा ना रहे, मोहल्ले में कोई परेशान ना रहे, मोहल्ले में कोई कीमती नियामतों से महरूम ना रहे। लिहाजा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नबी अलैहिस्सलाम को ये सारे तहायत के तौर पर अता किया है कि कहीं अकीका हो रहा है, कहीं वलीमा हो रहा है, कहीं कुछ दिनों के बाद जानवर कुर्बान किए जा रहे हैं ईद अज़हा के मौके से। यह ऐसा क्यों है? यह ऐसा इसी वजह से है कि तमाम नियामतें हर किसी को मैसर आ सके। नबी अलैहिस्सलाम से सवाल किया गया, साहिल ने सवाल किया कि इस्लाम का कौन सा अमल सबसे बेहतर है, तो नबी अलैहिस्सलाम ने कहा तुत्तआम, खाना खिलाना, ये बहुत ही महबूब अमल है। उसके बाद नबी अलैहिस्सलाम ने कहा तकरा सलाम, सलाम कहना, ये इस्लाम का बहुत ही महबूब अमल है। और हमें सलाम कहना किसे? तो नबी अलैहिस्सलाम कह रहे हैं अला मन अरफ्ता व मन लम तारिफ, जिसे तू पहचानता हो या जिसे तू ना पहचानता हो तो उसे सलाम कहो। अब ये बात बिल्कुल साफ हो गई कि सलाम चौधरी साहब के लिए नहीं, सलाम डीएम साहब के लिए नहीं, सलाम सिर्फ एसपी साहब के लिए नहीं, बल्कि ऑल ह्यूमन बींग्स जो इस्लाम इस्लामी समझ रखता है उसके लिए। और ये सलामती की दुआ है कि आप पर सलामती हो, आप पीस महसूस करें, आप अमन में रहें। ये कितनी अजीम तालीम अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें दे रहा है और नबी अलैहिस्सलाम इन बातों की तस्दीक कर रहे हैं। सही अल बुखारी किताबुल अंबिया के अंदर रिवायत मौजूद है जो पहले बात गुजर चुकी। रवी हदीस अबू हुरैरा है, वो कहते हैं कि लम्मा खलका, जब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तख्लीक कर दी आदमा आदम अलैहिस्सलाम की, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा इज़हब, आप जाइए फसल्लम और सलाम कीजिए अला उलाई की नफर, इन अफराद पर यानी इन फरिश्तों की जमात पर आप सलाम कहिए जो बैठे हुए, फस्तमे और ध्यान से सुनिए, ध्यान से सुनिए कि वो पलट कर क्या जवाब देते हैं। फ़ाइन्ना तहय्यतुका तहय्यतन ज़ुर्रिया, वो जो पलट कर जवाब देंगे यही आपकी ज़ुर्रियत, आपकी आलो औलाद का यही कलिमात होंगे, यही सलाम होंगे। फ़काला, तो फरिश्तों ने कहा अस्सलामु अलैका, फ़कालु अस्सलामु अलैका। जब हस्ते आदम अलैहिस्सलाम ने उन्हें सलाम किया तो पलट कर उन लोगों ने सलाम किया, तो रब सुब्हानहु व तआला ने कहा यह आपकी ज़ुर्रियत आलो औलाद के सलाम के ये कलिमात है, ये बेहतरीन कलिमात अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने पैगंबर को सिखा रहा है और फरिश्तों को सिखाया जा रहा है। और आज ये कलिमात अदा करने में हमें शर्म आर महसूस होता है। अंग्रेजों ने देखा कि इंसानियत झगड़ रही है, कोई नमस्ते कहने में झगड़ रहा है, कोई अलग कलिमात अदा करने में, सलाम के कलिमात अदा करने में शर्म महसूस कर रहा है, तो उन लोगों ने आगे बढ़कर और भी पहल कर दिया, गुड मॉर्निंग बनाकर पेश कर दिया, गुड इवनिंग बनाकर पेश कर दिया, ताकि सारे फितने का सफाया हो जाए। मुसलमान सलाम को लेकर झगड़े ही ना और ये नमस्ते को लेकर ना झगड़े, लिहाजा ये दोनों फरीक झगड़ रहे हैं कहने में कलिमात अदा करने में, तो एक ऐसी चीज बीच में लाकर दाखिल कर दी जाए जो हर कोई खुशी खुशी एक्सेप्ट कर ले। इन कलिमात को हमारे मुआशरे ने खुशी खुशी एक्सेप्ट कर लिया, गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून, गुड इवनिंग, ये कलिमात अदा किए जा रहे हैं, आर महसूस नहीं करते। अब आगे बढ़ के देखें पड़ोसी मुल्क में जो सीरियल पे जो चीजें राइज की जाती हैं, सीरियल के अख्ताम पर जो कलिमात अदा किए जाते हैं, वो हमारी माँ और बहनें बड़े ही अदब से अपने ससुर को रुख्सत करते हुए, अपने शोहर को रुख्सत करते हुए, अपने बेटे को रुख्सत करते हुए अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज, कोई मकसूद नहीं, कोई मतलूब नहीं। और इंसानियत ने बना दिया ये कलिमात खुदा हाफिज, खुदा हाफिज से चलकर वो तब्दील होकर अल्लाह हाफिज, वो चीजें हमने मजबूती से पकड़ लिया। सलाम के कलिमात को हमने छोड़ दिया और ये अल्लाह हाफिज के कलिमात को हमने मजबूती से पकड़ लिया। और दादा क्या सिखलाता या माँ क्या सिखलाती अपने बेटे को, बेटा ये तेरे सामने दादा खड़े हैं, अल्लाह हाफिज कहो, टाटा कहो, सीओ कहो, बाएं बाएं कहो। रेलवे स्टेशन पर पहुंचने के बाद जब पोता दादा को रुख्सत कर रहा होता है तो ये कलिमात अदा किए जाते हैं, सलाम, सलाम से महरूमी है,
सलाम पीस बी अपॉन यू, आप पर सलामती हो, आप पर अल्लाह की रहमतें नाजिल हो, आप पर अल्लाह की बरकतें नाजिल हो, ये तमाम कलिमात से इन बातों का सबूत मिलता है। और हम इसे तब्दील करके अल्लाह हाफिज में हमने उसे ढूंढना शुरू कर दिया, और खुदा हाफिज में हमने उसे ढूंढना शुरू कर दिया, गुड मॉर्निंग के कलिमात में हमने ढूंढना शुरू कर दिया, गुड इवनिंग में हमने ढूंढना शुरू कर दिया, नमस्ते में हमने उसे ढूंढना शुरू कर दिया। कहां जा रहे हैं, कौन से नए मजहब के हम पैरोकार होते हुए नजर आ रहे हैं, कौन से नए रिलीजन के हम रविश को इख्तियार करते हुए नजर आ रहे हैं। आगे सुने नबी अलैहिस्सलाम का फरमान, सैयद अबू दाऊद के अंदर रिवायत, किताब अल अदब के अंदर रिवायत मौजूद है। अन इब्राहिम इमरान इब्न हुसैन रदियल्लाहु अन्हुमा قال جاء رجل النبي صلى الله عليه وسلم, हज़रत इमरान इब्न हुसैन रदियल्लाहु तआला अन्हु रिवायत करते हैं कि एक आदमी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के पास आया, एक आदमी नबी अलैहिस्सलाम के पास आया, फकाल और उससे कहा अस्सलामु अलैकुम, वो आया और आने के बाद क्या कहा, अस्सलामु अलैकुम फरजु अलैहि थुम्म जलसा, तो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उसके सलाम का जवाब दिया और वो बैठ गया, उससे सलाम किया और सलाम के कलिमात अदा किए, नबी अलैहिस्सलाम ने पलटकर जवाब दिया और जवाब देने के बाद वो बंदा बैठ गया। फकाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो नबी अलैहिस्सलाम ने कहा आशारा, नबी अलैहिस्सलाम ने कहा अशारा, तो उसने अस्सलामु अलैकुम के कलिमात अदा किए, नबी अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, तो उस पर नबी अलैहिस्सलाम ने कहा कि तुझे 10 नेकियां मिल गई, तुझे 10 नेकियां मिल गई। थुम्म जा आखर, फिर उसके बाद दूसरा आदमी आया, महफिल चल रही है, महफिल में वाज़ो नसीहत चल रही है, दूसरा बंदा आया, आने के बाद उसने कहा अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, तो नबी अलैहिस्सलाम ने उसके सलाम का जवाब दिया, वो मजलिस पकड़ा, पकड़ने के बाद वो भी बैठ गया, तो नबी अलैहिस्सलाम ने कहा इशरीन, तुझे 20 नेकियां मिल गई, तुझे तूने 20 नेकियां हासिल कर ली। उसके बाद एक तीसरा बंदा आया और आने के बाद उसने कहा अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु, तो नबी अलैहिस्सलाम ने पलट कर वही कलिमात मुकम्मल किए, वो बंदा बैठ गया, तो नबी अलैहिस्सलाम ने कहा सलासुल, कि तुझे 30 नेकियां मिल गई। अब इसके बाद गुंजाइश नहीं, इसके बाद गुंजाइश नहीं, मुआशरे में और भी गुंजाइश लोग तलाश करते रहते हैं, मग़फ़िरतुहु, ये मग़फ़िरत का लफ्ज़ कहाँ से आ गया बीच में, नबी अलैहिस्सलाम ने हमें सिखाया नहीं, अबू बकर ओ उमर ओ उस्मान ओ अली ने इसे अमली जामा पहनाया नहीं, फिर हमने क्यों इख्तियार कर लिया। तो लिहाजा गुंजाइश जिस चीज की नहीं उसके पीछे हमें लपकने की जरूरत नहीं। नबी अलैहिस्सलाम ने इस तरीके से सलाम करने की तालीमात दी, इस तरीके से अगर सलाम के कलिमात अदा करेंगे तो हमें नेकियां मिलेंगी, हमें गुड मॉर्निंग और गुड इवनिंग के चक्कर में नहीं पड़ना चाहिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अज़ीम तोहफा हमें इनायत किया है, जब स्पेन में इंसानियत को लोगों ने गाजर मूली की तरह काट कर अलग कर दिया इस्लाम मानने के बिना पर, जब इंसानियत जब इस्लाम का नामो निशान मिटाने के लिए वो लोग फ्रांस में रहने लगे, तो जो मुसलमान वहां पर बच गए थे, जो मुसलमान वहां पर बच गए थे वो अपनी शनाख्त को मिटाकर रहने लगे थे, वहां पर अपनी शनाख्त को मिटाकर रहने लगे थे, और वहां पर पहचानना बड़ा ही मुश्किल हो गया था कि मुसलमान कौन है। चंद अफराद जब स्पेन पहुंचते हैं और स्पेन पहुंचने के बाद मालूम करना चाहते हैं कि मुस्लिम कौन है, तो उन्हें पता ही नहीं, अचानक एक पार्क में एक फर्द दौड़ रहा है और दौड़ने के बाद वो बंदा उसके साथ में चक्कर लगाना शुरू कर दिया, दौड़ लगाना, और दौड़ लगाने के साथ अस्सलामु अलैकुम उसने कलिमात अदा किए, तो फौरन उसने अपने कान से फोन और हेडफोन को निकाला और निकालने के बाद उसने जवाब में वअलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह ये कलिमात अदा किए, उसे पता चल गया कि ये मुसलमान है,
ये शनाख्त है इस्लाम की, शनाख्त है इस्लाम की, एक पहचान है। जहां हजारों की महफिल हो, अगर मोमिन बंदा सलाम में पहन करता है तो ये पता चलता है कि ये मुसलमानों की महफिल है। वरना कौन सी ऐसी शनाख्त है हमारे पास जिससे हम पहचान सकें कि कौन मुसलमान है और कौन दूसरे मजहब का मानने वाला है। सुनन तिर्मिजी अबू अबुल अतीमा के अंदर रिवायत मौजूद है, अन अब्दुल्लाह इब्न सलाम, ये यहूद के बहुत बड़े आलिम थे। अब्दुल्लाह इब्न सलाम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ये बहुत बड़े आलिम थे और ये उस वक्त इस्लाम नहीं लाए थे। जब नबी अलैहिस्सलाम मदीना के अंदर पहुंचे हैं आप हिजरत करके और सहाबा किराम को आप अदब सिखला रहे हैं, ऐसे वक्त में अब्दुल्लाह इब्न सलाम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु नबी अलैहिस्सलाम के हुजरे से कान लगाकर आप सुनना चाह रहे हैं कि जिसके इतने फॉलोअर्स बढ़ते जा रहे हैं, जिसकी तालीमात आम होती हुई नजर आ रही हैं, इसके अंदर क्वालिटी क्या है, ये बोलता है तो क्या बोलता है, इसके जबान से कलिमात निकलते हैं तो कौन से कलिमात निकलते हैं। तो अब्दुल्लाह इब्न सलाम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु देखे क्या कह रहे हैं, वो कान लगाए, लगाने के बाद वो सुनने लगे नबी अलैहिस्सलाम के फरमान को। सब काला समिअतु, अब्दुल्लाह इब्न सलाम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा मैंने सुना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकुल, नबी अलैहिस्सलाम को फरमाते हुए या अय्युहन्नास, ए लोगो अक्सुस्सलाम, सलाम को आम करो। ये कौन कह रहे हैं, अभी इस्लाम नहीं लाए, अभी यहूदियत के बड़े इमाम हैं और अपनी मजहब की किताबों के बड़े आलिम हैं, वो नबी अलैहिस्सलाम के फरमान को सुनने के बाद वो कह रहे हैं कि मैंने सुना नबी अलैहिस्सलाम को कि आप ये कह रहे थे कि अय लोगों अक्सुस्सलाम, सलाम को आम करो, वातिउत्तआम, और खाना खिलाओ भूखों को, वसिल अरहाम, और सिला रहमी किया करो, यानी रिश्तों के साथ हमदर्दी किया करो, वसल्लुन वन्नास बिन्नियाम, और नमाज पढ़ो उस वक्त जब लोग सो रहे हो, यानी तहज्जुद की नमाज पढ़ा करो। जब तहज्जुद की नमाज पढ़ो, जब ये सारे अमल अंजाम देंगे तो अल्लाह हमें क्या देगा, अल्लाह हमें क्या देगा, अब हमें वीजा की जरूरत नहीं, हमें पासपोर्ट की जरूरत नहीं, 6-7 लाख रुपए खर्च करके हमें काबतुल्लाह जाने को जरूरत नहीं। वो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अगर हमें साहिबे इस्तेदाद बनाया हम जरूर भी जरूर जाएं, लेकिन यहां पर देखें इस अमल को अगर हमने अंजाम दिया तो हमें क्या मिलना है, फदखुलुल जन्नत बिसलाम, यानी नबी अलैहिस्सलाम का फरमान अब्दुल्लाह इब्न सलाम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सुनने के बाद वो कह रहे हैं कि नबी अलैहिस्सलाम ने कहा कि सलाम को आम करो, खाना खिलाओ, और हमदर्दी किया करो, और जब लोग सो जाएं तो उस वक्त नमाज पढ़ो, तदखुलुल जन्ना, जन्नत में दाखिल हो जाओ, बिसलाम, अमन के साथ, शांति के साथ, यानी इस अमल को अंजाम देने के बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन जन्नत में दाखिल कर देगा, अल्लाह रब्बुल आलमीन जन्नत में दाखिल कर देगा। सलाम को हमने मामूली समझा, सलाम करने को हमने मामूली समझ रखा है, ये जन्नत में दाखिले का सबब है। जन्नत में जब हमें जिस चीज की जरूरत पड़ेगी वो हमारे जबान के कलिमात सलाम के होंगे, हम सलाम करेंगे वो चीजें हमारे सामने हासिल कर दी जाएंगी। सही मुस्लिम किताब फजाइल सहाबा अन आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा कहती हैं कि मुझसे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा हाजा जिब्रील, ये जिब्रील अलैहिस्सलाम है। नबी अलैहिस्सलाम ने अम्मा आयशा से कहा कि जिब्रील अलैहिस्सलाम है, यकरा अलैक, और ये आपको सलाम कह रहे हैं। के आयशा ये जिब्रील अलैहिस्सलाम है और ये आपको सलाम कह रहे हैं। क़ालत, तो हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने कहा कुल्तु अलैहि सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु, कि आप पर भी सलामती हो, आप पर रहमतें हो, आप पर बरकतें हो। अलैहि सलाम, अलैहि सलाम ये कलिमात उस वक्त बोले जाते हैं जो हमारे सामने मौजूद ना हो, जो लोग हमारे सामने मौजूद ना हो, तो अस्सलामु अलैकुम के जवाब में व अलैकुम अस्सलाम, आयशा ने क्या कहा व अलैहि सलाम, वह अलैहि सलाम, यानी आप पर सलामती हो। गोया के इससे ये पता चला कि या तो वहां पर मौजूद हो जिब्रील अलैहिस्सलाम, यहाँ पर मौजूद ना हो, यानी वो इस वक्त ये कलिमात बोले जाएंगे कि जो बंदा हमारे सामने मौजूद ना हो तो ऐसे कलिमात बोले जा सकते हैं। हज़रत अस्मा बिन्त यजीद कहती हैं कि नबी अलैहिस्सलाम का गुजर हमारे पास से हुआ और औरतें बैठी हुई थी,
तो नबी अलैहिस्सलाम ने इशारा किया और इशारा करने के बाद आपने सलाम किया। सिर्फ दूर आजकल एक मिजाज बना बैठा है कि हम दूर से यूं ही न जबान हिलाए, न हमने सलाम के कलिमात अदा किए, सिर्फ हाथ इशारा कर दिए, तो ये सलाम नहीं, ये सलाम नहीं और ये अमल काबिल कबूल नहीं। अगर हम दूर सलाम करना चाहते हैं, अगर हम हाथ से इशारा कर रहे हैं, अगर हमारी आवाज वहां तक नहीं भी पहुंच रही है, तब भी हमें ये कलिमात अदा करने हैं जबान से। ये कलिमात हमें जबान से अदा करने होंगे। जब हम अदा करेंगे तब यकीनन ये हमारा सलाम माना जाएगा। अब देखें सलाम के कुछ आदाब, सलाम के कुछ आदाब हैं। अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु वाली हदीस वो कहते हैं नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि नबी हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु قال ان النبي صلى الله عليه وسلم नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ये अमल था कि यसल्लम अर्राकिब अल माशी। कि अगर हम बाइक से चल रहे हैं, अगर हम बाइक से चल रहे हैं तब ऐसे वक्त में जो पैदल चल रहा है उसे हम सलाम करें। अगर हम बाइक से चल रहे हैं तो जो पैदल चल रहा है तो उसे हम सलाम करेंगे। वल मर्शी अल काई, और अगर हम चल रहे हैं तो हम बैठे को सलाम करेंगे। अगर हम चल रहे हैं तो इस वक्त में हम बैठे को सलाम करेंगे। वल कलीलो अल कसीर, वल कलीलो अल कसीर, थोड़े थोड़े वो ज्यादा को सलाम करेंगे। ये कितने अदब, नबी अलैहिस्सलाम सलाम करने का एक सलीका, एक तरीका नबी अलैहिस्सलाम सिखला रहे हैं। तो हमें इन बातों का ख्याल रखना चाहिए, सलाम के वक्त में इन बातों को मलहूज रखना चाहिए। अनस इब्ने मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु है रावी हदीस, वो कहते हैं कि अनस इब्ने मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु जब बच्चों के पास से गुजरे तो कहा या बुनैया दखलत अला अहलिक फसल्लम, तो आपने सलाम किया, सलाम किया और सलाम करने के बाद आपने कहा कि मैंने नबी अलैहिस्सलाम को ऐसा ही करते हुए पाया। तब ऐसे वक्त में हमें यह नहीं सोचना चाहिए कि बच्चा है, छोटा है, वो आएगा, मैं बड़ा हूँ, मुझे सलाम करेगा तो ही मैं उसका जवाब दूंगा। नहीं, अगर बच्चे हैं, अगर हम उनके पास से गुजर रहे हैं, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाही व बरकातुहू, ये कलिमात हमें अदा करना चाहिए। ये कलिमात हम अदा करेंगे तो यकीनन ये जन्नत में दाखिले का सबब बनेगा, ये जन्नत में दाखिले का सबब बनेगा। तो हमें ये गुड मॉर्निंग, गुड आफ्टरनून, टाटा, बाय बाय, सी यू, अल्लाह हाफिज, खुदा